Hi guys, I'm back with another lecture of macroeconomics, and in this lecture we're going to talk about the role of central banks, what they exactly do, what are the different promotional and developmental role and regulatory role of RBI. So before we start, just a brief introduction about myself. So I'm Sandhya Rao, working as an assistant professor at St. Andrews Institute of Technology and Management. So let's get started. All right, so if you could see this picture, it clearly states the different kind of role of the RBI, which is our central bank. So we have categorized into six parts. First one is the issuance of currency, which is note issue. Second one, the custodian of forex, which is the custodian of foreign exchange. And banker's bank, which means that RBI is the bank for all the other commercial banks or cooperative banks in the country. Then next is banker to the government. Again, RBI is the bank for the government as well. Then there are other developmental functions also of the central bank. And they also try to control the credit supply. So we'll talk about them one by one, starting with note issue. So we all know that, you know, the RBI is entrusted with the job to issue the currency, except for the 1 rupee note, which is being issued by the government of India. Uske alawa jo bhi aapke sare currency notes hain, unko kaun chapta hai? RBI, which is the central bank. Okay. And they issue the currency notes after keeping a certain minimum reserve. Ab aisa nahi hai ki dekho, jab bhi country mein zarurat hogi paise ki, to we'll start printing money, we'll start printing currency. If that were the case, तो शायद कोई भी कंट्री जो है वो गरीब ना होती. तो एक इक्विलिब्रियम मेंटेन करने के लिए, यू नो, एक मनी की एक एक्चुअल कैपेसिटी को शो करने के लिए, उसकी परचेजिंग पावर को रिप्रेजेंट करने के लिए, वी हैव एस्टैब्लिश्ड अ रूल दैट, यू नो, वी हैव टू हैव अ गोल्ड वर्थ रुपीज 115 करोड़, एंड देयर शुड बी अ फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व वर्थ रुपीज 85 करोड़. इतना बैकअप हमारे पास होना चाहिए करेंसी प्रिंट करने के लिए. ओके, सो दिस इज अबाउट नोट्स इशू, की करेंसी जो है वो कौन इशू करता है, चाहे वो पेपर करेंसी हो या वो कॉइन्स हो, दे ऑल आर इशूड बाय द आरबीआई. सो दिस इज द प्राइमरी रोल ऑफ आरबीआई, की उनका मेन काम, मतलब उनका प्राइमरी वर्क है जो वो करते हैं. देन द नेक्स्ट इज बैंकर्स टू द गवर्नमेंट. I have told you that, you know, RBI जो है वो गवर्नमेंट का भी बैंक है, which means that RBI accepts loan. Sorry, RBI accepts deposits from the government and they also grant loan to the government. So वो government से पैसा लेते हैं, उनके account खोलते हैं, अपने पास deposits रखते हैं, and also जब government को funds की जरूरत होती है तो उनको वो provide भी करते हैं. And time and again they also provide them with legal advice in और भी बहुत सारी चीजों पर वो advice जो है वो देते रहते हैं. We all know that the budget is being prepared by the finance minister, but the RBI always give their recommendation and their advice to the finance committee, finance minister, and only after the considerations which are given by the RBI, the decision is being taken up. ठीक है, ऐसे कोई भी exclusively कोई decision नहीं लिया जाता है, सबकी राय मशवरा होता है, and after that they take the decision. सो डीमोनेटाइजेशन का भी जो डिसीजन लिया गया था वो आपके गवर्नर से ले साथ में बातचीत करने के बाद ही लिया गया था, या जितने भी डिसीजंस लिए जाते हैं रिलेटिंग टू मनी सप्लाई, क्रेडिट कंट्रोल, दे ऑल आर टेकन आफ्टर द डिस्कशन विद द आरबीआई, सेंट्रल बैंक के साथ डिस्कशंस करने के बाद ही गवर्नमेंट कोई डिसीजन ऐसा लेती है. Now RBI is also banker's bank, which means जितने भी banks हैं आपके, चाहे वो commercial banks हो या cooperative banks हो, सबका bank कौन है? RBI. RBI is the father of all the banks. Also it is being considered as the lender of last resort. Please okay, make a correction over here. Resort की spelling में last में T आएगा, R-E-S-O-R-T. Okay. Now lender of last resort का मतलब क्या है? कि जब आपको कोई भी और राह ना दिखे तो आप आरबीआई के पास चले जाओ. ठीक है, तो व्हेन नो बैंक टर्न अप्स टू हेल्प यू, टू गिव यू एनी काइंड ऑफ फाइनेंशियल असिस्टेंस, देन आरबीआई विल कम टू योर हेल्प, आरबीआई विल कम टू योर रेस्क्यू. ओके, सो आरबीआई इज द बैंकर ऑफ अदर बैंक्स व्हिच आर वर्किंग इन द कंट्री, एंड इट रेगुलेट्स द एंटायर बैंकिंग सिस्टम ऑफ द कंट्री. पूरा बैंकिंग सिस्टम को रेगुलेट करता है आरबीआई.
they keep a certain percentage of the deposits in the form of CRR with themselves. And when the bank failed to raise money from any other bank, then the RBI act as a lender of last resort. तो ये सारी चीजें जो है वो आरबीआई करता है दूसरे कमर्शियल बैंक्स के लिए या कोऑपरेटिव बैंक्स के लिए. देन ऑल्सो आरबीआई ट्राइज टू कंट्रोल द क्रेडिट सप्लाई ऑफ द इकोनॉमी. इफ देर इज एक्सेस ऑफ मनी दे विल फॉलो अ कॉन्ट्रैक्शनरी पॉलिसी एंड दे विल ट्राई टू कंट्रोल इट. एंड इफ देर इज वेरी लेस मनी देन दे विल ट्राई टू एक्सपैंड द मनी सप्लाई बाय फॉलोइंग द एक्सपेंशनरी पॉलिसी विद द हेल्प ऑफ डिफरेंट क्वांटिटेटिव एंड क्वालिटेटिव इंस्ट्रूमेंट्स ऑफ मॉनेटरी पॉलिसी, जो कि हम पढ़ चुके हैं लास्ट लेक्चर में कि कैसे CRR, SLR, बैंक रेट, OMO, मॉरल सुएजन, सिलेक्टिव क्रेडिट कंट्रोल एंड मार्जिनल रिक्वायरमेंट की हेल्प से वो कंट्रोल कर सकते हैं क्रेडिट को. ओके, इन सब चीजों को कैसे बढ़ाना है कैसे कम करना है डिपेंडिंग अपॉन वेदर वी वॉन्ट एक्सपेंशनरी और कॉन्ट्रैक्शनरी पॉलिसी, वो RBI डिसाइड करता है. ठीक है, RBI is also the custodian of foreign exchange reserves, which means कि जितने भी आपके foreign exchange reserves होते हैं उनको RBI रखता है, कोई और बैंक नहीं रख सकता है. Only वही लोग रख सकते हैं जिनको RBI ने authorize किया है. ठीक है, अभी obviously banks को authority दे दी गई है by the RBI, तो उनको भी हमने depository participant जो है वो बना दिया है, तो वो भी foreign exchange reserves जो है वो रखते हैं. एंड या कोई भी अगर कोई प्राइवेट इंडिविजुअल है या कोई और ऑर्गेनाइजेशन है जो इस तरह की चीज कर रही है, तो वो आरबीआई की प्रायर परमिशन के बाद ही ये सब कर सकते हैं. ठीक है, सो द आरबीआई ऑल्सो डिटरमाइंस द एक्सचेंज रेट बिटवीन द रुपी एंड अदर फॉरेन करेंसीज. तो जो भी रेट्स हैं वो सेंट्रल बैंक ही डिसाइड करते हैं जो एक्सचेंज रेट्स होते हैं. एंड दे ऑल्सो मेंटेन द रिजर्व ऑफ फॉरेन एक्सचेंज अर्न्ड बाय द गवर्नमेंट. ओके, एंड ऑब्वियसली जो आपके बाहर के फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट होते हैं, इंटरनेशनल बॉडीज हैं, उनके साथ भी रिलेशनशिप जो है वो मेंटेन करके रखती है आरबीआई, बिकॉज दे रिप्रेजेंट आर कंट्री ऑन दी फाइनेंशियल फ्रंट फुट. ठीक है, उस पर वो रिप्रेजेंट करते हैं हमारी कंट्री को. तो IMF हुआ या वर्ल्ड बैंक हुआ, इन सबके साथ दे मेंटेन गुड रिलेशंस. Then next is developmental functions. See, it's not that, you know, RBI role is limited to giving advice and, you know, credit control karna, ye sab cheezon ke alawa. There are other developmental role also that RBI plays. Unhone time and again is tarah ki organizations banwai hain, unko autonomous status diya hai, jisse ki country ka development ho sake. For example, NABARD, IDBI, सिडबी, ये सब इस तरह की और भी जो भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो बनाई गई हैं, इनका रोल सिर्फ यही था कि कंट्री को डेवलप किया जा सके, ग्रो करने के लिए मदद की जा सके, ताकि एफिशिएंसी आए बैंकिंग सिस्टम में. एक जो आपका क्रेडिट सिस्टम है वो अच्छे से रेगुलेट करना, वर्क करना स्टार्ट कर दे, ऑपरेट करना स्टार्ट कर दे. ओके, फॉर एग्जाम्पल NABARD वॉज बींग फॉर्म सो दैट यू नो वी आर एबल टू डेवलप द रूरल एरियाज, क्योंकि रूरल एरियाज में इट इज ऑफन सीन कि वहां पे ज्यादा बैंकिंग सिस्टम इतना एस्टैब्लिश नहीं है, लोग ज्यादातर एग्रीकल्चरल बेस्ड हैं, उनका ऑक्यूपेशन एग्रीकल्चरल सेक्टर में ज्यादा है. तो उस चीज को उनको उन्होंने डेवलप करने के लिए एग्रीकल्चर से रिलेटेड लोन वगैरह अगर आपको लेना है, तो NABARD ने उस चीज में काफी कुछ डेवलप किया है, उस फील्ड में काफी डेवलपमेंट की है. देन अगेन जब धीरे धीरे इंडस्ट्रियलाइजेशन होने लगी तो हमने रियलाइज किया दैट यू नो इंडस्ट्रियल सेक्टर को भी काफी जरूरत है गवर्नमेंट असिस्टेंस की. तो IDBI was formed, जो कि इंडस्ट्रीज की नीड्स को कवर करते थे. एंड ऐसी बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस बनाई गई हैं टाइम एंड अगेन जो कि डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर्स को ग्रो करने में मदद करता है. ठीक है, सो दिस इज अबाउट द डेवलपमेंटल फंक्शंस दैट RBI अंडरटेक्स. ओके, नाउ नेक्स्ट इज द रेगुलेटरी रोल ऑफ RBI. RBI सिर्फ यही सब काम नहीं करता और रेगुलेटरी वर्क भी करता है. ऑल्दो इसमें आप देखोगे बहुत सारी चीजें जो है वो रिपीटेशन है जो हमने अभी फंक्शंस में देखा, बट स्टिल वी विल हैव टू कवर दिस. तो रेगुलेटरी रोल में देखो क्या क्या है. पब्लिक सपोर्ट, सॉरी पॉलिसी सपोर्ट. जब भी कोई गवर्नमेंट पॉलिसी फ्रेम करती है तो वी हैव टू प्रोवाइड देम विद द असिस्टेंस इन अदर थिंग्स. तो पॉलिसी में सपोर्ट करते हैं. देन वी हैव एडवाइजरी फंक्शन in which the RBI gives advice to the people, to the government and to the other banks.
देन सिक्योरिटी ऑफ डिपॉजिट्स. सी ये रीसेंट डेवलपमेंट हुई है सेंट्रल बैंक में एंड पूरे बैंकिंग सिस्टम में. पहले क्या होता था, व्हेन यू यूज्ड टू डिपॉजिट योर मनी, द मनी वाज नॉट सिक्योर, देयर वाज नो सिक्योरिटी टू योर डिपॉजिट. अगर बैंक बैंकक्रप्ट हो जाता है या कोई भी और सिचुएशन आ जाती है तो यू वुड लूज योर एंटायर मनी विच यू हैव डिपॉजिटेड विद द बैंक. बट अब उसको सिक्योर करना स्टार्ट कर दिया गया है. सिक्योरिटी होती है प्रॉपर सब कुछ, ठीक है. स्पेशलाइज्ड फाइनेंशियल असिस्टेंस इंस्टीट्यूशन. ऑब्वियसली हमने अभी डेवलपमेंटल रोल में देखा कि बहुत सारे स्पेशलाइज्ड फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट्स हैं जिनको बनाया गया है. देन यू नो इंस्टीट्यूशनल क्रेडिट दिया जाता है एग्रीकल्चर सेक्टर में. देन सेविंग्स को मोबिलाइज करने में हेल्प करते हैं कि कैसे लोगों को एनकरेज करना है कि वो सेविंग्स करें, इन्वेस्टमेंट्स करें. देन इट ऑल्सो डिटरमाइंस द मॉनिटरी एंड क्रेडिट पॉलिसी. अगेन वो पॉलिसीज डिटरमाइन करते हैं. It controls the other banks and it regulates the credit and regulates the volume of currency. Okay, so let's get started. So first is regulating the volume of currency. As I have told you that, you know, जो आपने note issue में अभी पढ़ा था, the RBI issues the currency except for the 1 rupee note and it regulates the volume of currency की कितना adequate amount होना चाहिए currency का country के अंदर. Depending upon the reserves that we have of gold and foreign exchange, उन reserves को देख के हम अपने currency को बढ़ा सकते हैं या कम कर सकते हैं printing को. Then next is regulating credit, which means the government try to regulate the credit supply depending upon the using their quantitative and qualitative instruments. ठीक है, कैसे वो उनको control करना है, CRR, OMO ये सब use करके वो regulate करते हैं credit को. क्रेडिट मीन्स मनी जो आप बोरो करते हो, तो उसको कैसे रेगुलेट करना है कि कितना ज्यादा लोगों को अलाउ करना है कि वो पैसा ले सके मार्केट से, उन्हीं सब चीजों के बारे में. देन द नेक्स्ट इज कंट्रोल ओवर कमर्शियल बैंक्स. डेफिनेटली द आरबीआई कंट्रोल्स द कमर्शियल बैंक्स, उन पे कंट्रोल करता है टाइम एंड अगेन. उनको इंस्ट्रक्शंस देते हैं अगर कोई बैंक कोई भी गलत चीज कर रहा है तो दे विल स्ट्रिक्टली एडवाइज देन कि अपनी जो उनकी गाइडलाइंस है उनको समझे, दे शुड एडहियर टू दोस गाइडलाइंस एंड उनको गाइड करेंगे, ठीक है. एंड कई बार ऐसा होता है कि वो कुछ ऐसे स्ट्रिक्ट नॉर्म्स भी बना देते हैं ताकि लोग जो हैं बैंक्स हैं वो वॉयलेट ना कर पाए, ताकि वो एक एफिशिएंट सिस्टम बना रहे और कोई भी मैल प्रैक्टिस ना हो, ठीक है. देन दे ऑल्सो डिटरमाइन द मॉनिटरी एंड क्रेडिट पॉलिसी. आई हैव टोल्ड यू कि यू नो गवर्नमेंट जो है वो पॉलिसी डिसाइड करती है कि कितना CRR होना चाहिए, कितना SLR होना चाहिए, ये बैंक रेट कितना होना चाहिए. एवरी ईयर आरबीआई जो है ये फिक्स करती है SLR, CRR, बैंक रेट एटसेट्रा, ठीक है. नेक्स्ट इज दे मोबिलाइजेस द सेविंग. आरबीआई एनकरेज करता है इन्वेस्टमेंट्स को, लोगों को एनकरेज करता है कि वो सेविंग्स करना सीखें एंड उसको इन्वेस्ट करना सीखें, ताकि जब उनको प्रॉब्लम हो तो दे कैन यूटिलाइज दोस इन्वेस्टमेंट्स, दोस सेविंग्स. एंड इसके लिए उन्होंने बैंक्स को भी इंस्ट्रक्शंस दी है कि स्पेशली जो रूरल एरियाज हैं या जो थोड़े अंडर डेवलप्ड रीजन है उनमें थोड़े अपने नॉर्म्स को रिलैक्स कर दिया जाए. ज्यादा अगर वो स्ट्रिक्ट नॉर्म्स रखेंगे तो मे बी वहाँ के लोग समझ नहीं पाएंगे. तो फ्लेक्सिबल सिस्टम है जो कि टाइम एंड अगेन लोगों की नीड्स के अकॉर्डिंग चेंज कर दिया जाता है. बट हमारा एजेंडा यही है कि हर पर्सन के पास एक्सेस रहे बैंकिंग सिस्टम का एंड उनको एनकरेज करना है कि वो सेविंग्स करें ज्यादा से ज्यादा, ओके. एंड देन वी हैव इंस्टीट्यूशनल क्रेडिट टू एग्रीकल्चर. आई टोल्ड यू कि नबार्ड जो है वो स्पेसिफिकली एग्रीकल्चर सेक्टर के लिए बनाया गया था, ओके. तो ऐसे और भी जो भी इंस्टीट्यूट बनाए थे, जैसे फॉर एग्जाम्पल ARDC था पहले, जो कि जिसको चेंज करके हमने नबार्ड को फॉर्म किया. तो ऐसे टाइम एंड अगेन हमने बहुत सारे इंस्टीट्यूट बनाए हैं जो स्पेसिफिकली एग्रीकल्चर सेक्टर को टारगेट करते हैं. Because we all know that most of the Indian population relied on agriculture up काफी सालों तक, तो उनको foster करने के लिए, उनकी growth को foster करने के लिए we went for institutional credit to agriculture. कि कैसे हम जो है credit supply को बढ़ा सकें agriculture sector में, क्योंकि usually देखा गया है कि इसमें ज्यादा return होता नहीं है, but still क्योंकि लोग employed हैं तो उनको assistance मिलनी चाहिए. तो अब आपने देखा है कि बहुत सारी इवन गवर्नमेंट के बहुत सारे इनिशिएटिव्स गए हैं, जैसे फॉर एग्जांपल आपको चैनल पे दिखाया जाता है फ्री में कृषि दर्शन आता है कि कैसे चीजें कराई जाती हैं,
देन आपको बहुत सारे जो सीड्स हो गए या ट्रैक्टर हो गए या और जो भी फैसिलिटीज चाहिए होती हैं, वो अब आपको इजीली इजी टर्म्स पे और चीप क्रेडिट पे मिल जाती हैं ये चीजें। ऑल राइट, देन नेक्स्ट इज स्पेशलाइज्ड फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस। अगेन सिर्फ एग्रीकल्चर नहीं, और भी बहुत सारे सेक्टर्स हैं जिनको फाइनेंशियल असिस्टेंस की जरूरत है, तो उनके लिए भी गवर्नमेंट ने, आरबीआई ने बहुत सारे इंस्टीट्यूट्स जो हैं वो फॉर्म करे हैं। सिडबी हुआ, आईसीआईसीआई हुआ, आईडीबीआई हुआ, एंड एग्जिम बैंक हुआ जो एक्सपोर्ट इम्पोर्ट को कवर करता है। तो इस तरह के बहुत सारे बैंक्स या ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई जो स्पेसिफिकली एक पर्टिकुलर चीज को ही टारगेट करते थे, ताकि स्मॉल स्केल और लार्ज स्केल इंडस्ट्रीज को बेनिफिट हो सके एंड ट्रेड को प्रमोट किया जा सके और कंट्री की जीडीपी को इम्प्रूव किया जा सके। देन नेक्स्ट इज सिक्योरिटी टू डिपॉजिट्स। आई हैव टोल्ड यू दैट यू नो पहले हमारी कंट्री में जो आप डिपॉजिट्स करते थे दे वर नॉट सिक्योर्ड, तो इसीलिए हमने 1962 में डिपॉजिट इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन को सेट किया गया था, एंड दिस वाज फॉर्म्ड टू प्रोवाइड सिक्योरिटी टू द डिपॉजिट्स ऑफ कस्टमर्स। क्योंकि देखा गया था बार बार बैंक फेल हो जाते हैं, बैंक फेलियर होता था बार बार, इसकी वजह से लोगों को अपना पूरा का पूरा पैसा जो है वो लेट गो करना पड़ जाता था, लॉस बहुत होता था। तो ड्यू टू फ्रीक्वेंट बैंक फेलियर्स इट बिकेम अ ह्यूज हिंडरेंस। Now, so as to overcome it, the deposit insurance was being set up. ठीक है? Then the next thing is advisory function. The RBI also provides advisory function to both the central and state government on both financial matters and also on general economic problems. कि कैसे आपको चीजें करनी चाहिए। देखो financial matters में तो definitely RBI अपनी जो राय है वो देंगे ही देंगे, बट इसके अलावा अगर कोई और जनरल इकोनॉमिक प्रॉब्लम प्रिवेल कर रही है, कि अगर फॉर एग्जांपल पॉवर्टी है या अनएम्प्लॉयमेंट है, तो ये जनरल इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स है, तो आरबीआई आल्सो गिव एडवाइस रिलेटिंग टू दीज मैटर्स दैट यू नो हाउ कैन वी ओवरकम देम। देन नेक्स्ट इज पॉलिसी सपोर्ट। द आरबीआई इज ऑल्सो प्रोवाइडिंग एक्टिव सपोर्ट टू द गवर्नमेंट थ्रू इट्स इन्वेस्टिगेशन रिसर्च ऑन सीरियस इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स and issues of the government, and thereby helps the government to formulate its economic policies in a most rational manner. Thus, it is observed that the RBI has been playing a dynamic role in economic development. The policy support बहुत ज़्यादा है RBI का। जब भी वो proper extensive research करते हैं, उनकी खुद की research होती है, independent research होती है, जिसके basis पे they give recommendations कि हमें ये चीज़ें करनी चाहिए ताकि हमारी growth हो, ताकि हमारी development हो, और उससे relating वो पॉलिसीज भी बनाते हैं, फॉर्मुलेट करते हैं एंड गवर्नमेंट को सजेस्ट करते हैं कि इनको इम्प्लीमेंट कराया जाए। सो दिस इज अबाउट पॉलिसी सपोर्ट। एंड ये जो आरबीआई का रोल है ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, बिकॉज ये आपके पूरे बैंकिंग सिस्टम को, पूरे मनी सप्लाई को रेगुलेट कर रहा है एंड डेवलपमेंटल रोल भी प्ले कर रहे हैं। तो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि आप इसको अच्छे से अंडरस्टैंड करो, बिकॉज इट इज गोइंग टू हेल्प यू फर्दर। So this is about today's lecture. I hope you have understood it well. And I'll give you two questions from this. You have to tell me about the different roles of RBI and what are the regulatory role of RBI. ठीक है, तो आपका पहला तो जो normal उनके functions है वो, and second जो आपके regulatory roles हैं. So this is it about today's lecture. Thank you guys.